जी में आता है कि मैं तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूं। यदि एक वीर दूसरे वीर के साहस की प्रशंसा न करे तो यह वीरता और साहस दोनों का अपमान है। तूने घोर अपराध किया है कि तू तो अवश्य एक महावीर है। धन्य है वो माता जिसने तुझे जन्म दिया है। धन्य है वो पिता, धन्य है वो पिता जिसके रक्त का तो अंश है। कौन है वो वीर जिसका तो पुत्र है बालक? अपने मुख से अपनी प्रशंसा शोभा नहीं देती पार्थ। क्या कहा तुमने केशव? यही कि किसी वीर को शोभा नहीं देता कि वो अपना गुणगान स्वयं करे। तुम ही कह रहे थे ना कि धन्य है वो पिता वज्रवाहन जिसके रक्त का अंश है। हाँ, ठीक है तो कहा मैंने। ठीक कहा, किंतु सत्य को जाने बिना कहा। सत्य? पहलियां ना बुझाइए केशव, साफ साफ कहिए आपको क्या कहना है। मुझे क्षमा कर दीजिए पिताश्री, मुझे क्षमा कर दीजिए। पिताश्री? वज्रवाहन के मुख से पिताश्री का शब्द सुनकर चौंको मत पार्थ, क्योंकि जब से सृष्टि बनी है और जब तक ये सृष्टि रहेगी तब तक हर पुत्र अपने जन्मदाता को पिताश्री कहकर ही संबोधित करेगा, क्योंकि यह नाता स्वयं ईश्वर ने अपने हाथों से बनाया है। पिता पुत्र ये सब क्या है केशव? ये सत्य है पार्थ, वज्रवाहन तुम्हारा और चित्रांगदा का पुत्र है। पुत्र? किंतु किंतु तुमने अपनी गंगा जैसी पवित्र पत्नी के चरित्र पर संदेह किया, उसे उस समय छोड़कर चले गए जब वज्रवाहन उसके गर्भ में आ चुका था। वज्रवाहन के जन्म के उपरांत चित्रांगदा ने तुम पर अपनी पवित्रता सिद्ध करने के लिए अपने पुत्र को तुम्हें परास्त करने योग्य बनाने की सौगंध ले ली, क्योंकि तुम्हें तो कोई तुमसा वीर ही परास्त कर सकता था ना पार्थ। और तुमसा वीर तो वही हो सकता था जिसकी धमनियों में तुम्हारा रक्त दौड़ रहा हो। हाँ केशव, वज्रवाहन मेरा पुत्र। पिताश्री, पिताश्री, जो कुछ भी हुआ अनजाने में हुआ। मुझे नहीं पता था कि आप मेरे पिताश्री हैं। यदि काका केशव ने आपको नवजीवन न दिया होता, मैं स्वयं आत्मदाह कर लेता। धन्य है काका केशव, जिन्होंने मुझे आपसे क्षमा याचना करने के लिए आपको फिर से जीवित कर दिया। यह जीवन तो मुझे अंतिम सांस तक आत्मग्लानि की अग्नि में जलाता रहेगा। तुम्हारे कारण मैं आजीवन अपने ज्येष्ठ भ्राता के आत्मा के समक्ष लज्जित होकर रह गया। तुमने वृषकेतु का वध कर दिया, जो मुझे अपने पुत्र से भी अधिक प्रिय था। अरे एक पुत्र को खोकर यदि दूसरा पुत्र मिल भी गया तो इसका क्या लाभ? इससे तो कई अच्छा होता कि केशव मुझे दोबारा जीवित ही न करते।